तो यार अपनी एक्सट्रीम 125 अपनी चुम्मेश और अपनी ब्लैक की आप फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इंस्टा पे देख रहे हो तो फॉलो कीजिए अगर आप मुझे बार बार अपनी फीड में देखना चाहते हो। तो यहाँ पर आप लोगों के साथ एक चीज़ साझा करना चाहता हूँ दोस्तों। आप लोग देखिए दोस्तों, इसके मीटर कंसोल में जो है दोस्तों पानी चला गया था, तो यहाँ पर मुझे एकदम विजिबिलिटी एकदम कम हो गई है। उसके साथ साथ अगर आप लोगों को बताना चाहो दोस्तों, तो यहाँ पर मैंने इसकी सर्विसिंग जो है 1 साल हो गया, लेकिन 1 साल में केवल और केवल एक ही बार सर्विसिंग कराई है। तो आप लोगों से मैं फीडबैक लेना चाहता हूँ दोस्तों इस बाइक के सिलसिले में कि आप लोग मुझे बताइए कि क्या इसकी सर्विसिंग कराना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी होती है, अगर नहीं करवाई तो क्या नुकसान मैं झेल सकता हूँ। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और हाँ, सब्सक्राइब कीजिए।